सर्वधन जय जय श्री गणेश की जय जय माता सरस्वती व जय जय भारत देश। पहले सुमरो में परमेश्वर का, पहले सुमरो में परमेश्वर का, हुआ जिन्हें पिंडिया रच गई हमारे दूजा सुमरो में धरती मात का। ये दूजा तुमरो हुआ तीजा तुमरो में गौरुआ पहने का, हुआ जिन्हें विद्या या दीनी से खाई। आज द्वारा सुमरन करके गुरुआ पहने का, ये 50 रुपए 51 रुपए पुष्प मुद्राएं हमारे छोटेलाल पहलवान हमारे ग्राम तिकरी के ही निवासी है, जिन्होंने हमें पुरस्कृत किया और हमको उनके लिए आभार व्यक्त करते हैं। धन्यवाद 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 धन्यवाद। भैया रानी झलो करवाली ओ भैया जादो बाबा अकोना क्या, सिंगी ऋषि करेला वाले बाबा पे पर्वत भैया से तान, जब भाखड़ा में काकोने वालों गाँव भाखड़ा में काकोने वालों, जो टोरी में ब्राज वीर हनुमान, लीधी पर एक जाति अंग्रेजन ने तब हो जात से बह गए दूध के धार। मनिया देवता गर्म होवे का, आजो रक्षाकारी चंदेला प्यार, या सूर्य वंश पर रक्षा कीनी बाबा महोबे के दरमियान। का कर्म हुए का जो रक्षा कीन बना पर कनक सुनंदन सिरसा वालों जाका था पे महाराज बल्क। अब फूलमती कनबत के तुम रोजवानो पूजा कीन कनौजी, बेला भवानी दिल्ली वाली और दूल्हा बर में जीते के नारे, आज अपने राग में न्योता देते हो, और जननी मोरे बन के राख ले लाज। करेला वाले वो बाबा अर्जी तो ले हमार, तोरिया करे न गुल भाकर तो, तोरिया करे न गुल भाकर तो, आवे न मोरे गुरु आज। आज सुमरन करके गुरु अपने का, अल्लाह बजे रंग बलि का नाव, आकर के देखी प्रसंग प्रसंग इस समय वही कजरी महोत्सव का है, और पृथ्वीराज ने चढ़ाई कर दी है। महोबे में घेरा डाली है बादशाह राव, या नगर में हो बाकी जागा माँ गजल बाजे भात।
दरबार चूरी कटारी जानो कायरता तो जानो बंगला वाले बीच दरमियान के पाती बादशाह नहीं और धावन का दिन भेजो वाहिद धावन चल भजवानो अम्म होवे से वम्म होवे के सूट लगा तब उतारिया चलो जात है धावन ताला में पहुंच जाए ताला के दुआ के बंधनामा ओ धावन पहुंचो बाद काय प्यार सुबह ताला के अब देखत है शोभा ताला के अब देखत है वह धावन ने बात काय प्यार वापर वाले ताला मा कमल फूल होते राय हम हेलो रे पहुआ ताला मा कहूँ बगलन के राज कथा गंगा जमुनी घाट बने थे वही नरनारी करे स्नान जब घाट मनोहर बने सुहावन सपर रहे थे नर नारी कहत बने न तीरथ के सब न्यारी जब कोयल पास सुहावन लागे बरन बरन पर कच फूटे ये हमारे नन्ना जी की तरफ से 50 रुपए का पुरस्कार मिला समय भी पूरा हो गया आपका। हेलो यहीं पर हमारा आना समाप्त हो गया अब ही पे